आज टेस्टी सा बहुत ही टेस्टी सा मूंगफली का चिक्की बनाते हैं गुड़ से, जिसमें वाइट वाला तिल भी मैंने सफ़ेद वाला डाला है। इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट, आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट और इतना अच्छा। जब ये गर्म ही रहे, जब आप इसे प्लेट में सेट करते हो, उसी समय चाकू से इस पर ऐसे कट के निशान लगा लेंगे तो फटाफट निकालना भी बहुत ईजी हो जाएगा। और गुड़ गुड़ तो वैसे ही हेल्दी होता है, तो बहुत टेस्टी लगता है खाने को। आप देख सकते हो कितना बढ़िया बना है, बहुत ही अच्छा बन के तैयार। तो मैंने काट के इसे रख लिया है, जब ठंडा होगा तो फटाफट निकाल खा लेंगे। तो ये देखिए मैंने वाइट वाला तिल लिया है। तिल को कढ़ाई में डाल के थोड़ी देर तक, उसमें कोई घी नहीं डालना, इसे ड्राई ही इसे भून लेना है। हल्का सा जब ये चटकने लगेगा तो जान लीजिए कि तिल आपका भून गया है। इसका कलर ना चेंज होने पाए, ब्राउन ना होने पाए। हल्का सा जब चटकने की आवाज़ आएगी यानी कि तिल अच्छे से भून गया है। मूँगफली को मैंने पहले से ही रोस्ट करके उसके छिलके निकाल के रख लिए थे, क्योंकि फटाफट जब अगर कोई चीज़ बनाना हो तो उसकी तैयारी अगर पहले से आप करके रखे रहेंगे तो आप वो चीज़ें बन के जल्दी से रेडी हो जाती है। तो उसमें टाइम लगता है, मूँगफली भुनो फिर उसका छिलका निकालो, तो थोड़ा सा उसमें टाइम लगता है। इसलिए मैंने उसे पहले से उसके छिलके आप निकाल के रख लोगे। तो ये देखिए मूँगफली को मैंने छिल के रख लिया था। तो उसी जब तेल अच्छे से भुन गया था तो मैंने गैस बंद कर दिया था। थोड़ा सा मूँगफली को ऐसे डाल दी, थोड़ा गर्म हो जाए उस साथ में दोनों। तो ये मूँगफली भी मैंने डाल दिया है, तिल भी डाल दिया है। सारी चीज़ें अच्छे से एकदम रोस्ट हो चुकी हैं और एकदम बढ़िया क्रंची सा ये चिक्की बन के तैयार होगा, जो बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सा होता है। तो ये देखिए सारी चीज़ें भुन चुकी हैं। उसके बाद मैंने उसी कढ़ाई में तिल को और मूंगफली को निकालने के बाद मैंने मतलब 4 से 5 चम्मच इसमें मैंने पानी डाला है। और ये देखिए गुड़ मैंने डाला है। गुड़ चिक्की बनाने के लिए गुड़ जो होता है ना, वो जो चिटचिटे वाले गुड़ आते हैं, जो जिससे अच्छी चिक्की बन के तैयार, क्योंकि सारे गुड़ से बहुत से गुड़ ऐसे आते हैं जो बहुत ड्राई होते हैं। तो ये देखिए मैंने सोट पाउडर भी इसमें डाला है। इससे क्या होता है ना, टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। सोट पाउडर अगर आप डाल देंगे, अगर आपके पास सोट वाला पाउडर नहीं है तो आप इसमें अदरक कूट के भी डाल सकते हो, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ठंड वगैरह में आप स्पेशली इसे खा सकते हैं, गले के लिए भी बहुत अच्छा होता है। और ये गुड़ तो वैसे ही बहुत हेल्दी होता है। तो ये आप देख सकते हैं, इसे कंटिन्यू चलाते हुए, गैस की फ्लेम मैंने हाई रखी थी तो थोड़ा कंटिन्यू चलाना पड़ता है। कटोरी मैंने पानी रखा है चेक करने के लिए। तो ये देखिए जब पानी में आप इसे डालेंगे, कैसे पता चलेगा कि ये हो गया है? तो जब पानी में डालेंगे ना, थोड़ी देर के बाद, 1 सेकंड के बाद जब इसे आप ऐसे उठाओगे ना, तो ये गोल गोल सा एकदम टाइट सा बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, तो ये बन के एकदम से रेडी हो चुका है। ये देखिए जब भी बनाए ना तो थोड़ी देर बाद इसे पानी में डाल के चेक करें, ठंडे पानी में। पानी एकदम ठंडा लीजिएगा और उसे जब हाथ में ऐसे आप लोगे, दबाओगे, तो एकदम गोल सा बन के एकदम थोड़ी देर बाद एकदम से हार्ड सा बन के तैयार हो जाएगा। तो आप इसका कलर भी देख सकते हो चेंज हो चुका है। तो थोड़ा सा मैंने हाफ स्पून इसमें घी डाल दिया है, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। तो थोड़ा सा घी डाल दीजिएगा। तो ये देखिए उसके बाद ये तिल और मूंगफली डाल के इसमें अच्छे से चलाएंगे और फटाफट हाथ चलाएंगे। गैस एकदम से स्लो, जितना मीडियम हो सके उतना कर दीजिए, क्योंकि ये फिर होता है ना कि जलने वाला टेस्ट नहीं आना चाहिए। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और थाली पहले से तैयार रखिएगा घी भी लगा के, क्योंकि उसमें तुरंत ही निकालना रखता है, क्योंकि गुड़ क्या होता है, जमने लगता है। तो थाली में मैंने पहले से ही घी लगा के रखा था। अब इसमें डाल देंगे ये जो बना के रखा है। अच्छे से इसे प्लेट में सेट करना है, क्योंकि फटाफट हाथ चलाना है वरना ये जम जाता है। तो ये देखिए फटाफट इसमें घी पहले से लगा के, जिस भी बर्तन में आपको चिक्की बनानी हो तो उसमें घी पहले से लगा दीजिएगा और इसे सेट कर दीजिएगा। सेट करने के बाद आपको 10 से 15 मिनट बाद ये इतने अच्छे से जम जाता है, तो आप एकदम फटाफट इसे फिर तोड़ के ऐसे भी खा सकते हो, या इसे चाकू से ऐसे मैंने कट कर दिया है। कट करने से क्या होगा ना कि जब आप इसे निकालेंगे प्लेट में से तो अच्छे से ये सेट हो जाएगा। सेट होने के बाद आप फटाफट इसे खा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने कैसे अच्छे से इसे सेट कर दिया है। सारी चीज़ें सेट हो चुकी हैं। इसे थोड़ी देर के लिए 15-20 मिनट के लिए जब छोड़ देंगे, जब एकदम ठंडा हो जाएगा तब आप इसे खा सकते हैं। आप सुबह सुबह इसे खाइए, बच्चों को दीजिए, बहुत टेस्टी और बहुत